आज पहला दिन है आपको, है ना? हाँ, और पहले दिन हमने ट्रीटमेंट देने के बाद में आपको कैसा लगा? हल्का है डॉक्टर। ठीक लगा? हाँ। बॉडी हल्की हुई है? हाँ। ये जो थोड़ी बहुत दुखन वुखन होगी ना, सब चली जाएगी, इसकी टेंशन मत लो। वेट भी हम करेंगे, तुम्हारे सामने पेशेंट है जिनका वेट भी कम हुआ है, उन्होंने खुद बताया कि हाँ मेरा वेट कम हुआ है, मैंने नहीं बताया। देखने के बाद में वो शायद गई, तो मतलब क्या नाम है, आपका वेट, आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगी हर तरीके से, ठीक है? आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, यही हमारा इलाज है। कहाँ से आई थी आप? गाजीपुर से सर। हाँ, तो ठीक हो जाएंगी आप, ठीक है? परेशान होने की जरूरत नहीं है, नेट खूब काम। नेट पर फेसबुक पर देखे। हाँ, सब काम करना अपना घर का जो पहले करती थी इस बीमारी से पहले। क्या साल से थी ये बीमारी? 3-4 साल से। हाँ, तो बिल्कुल सब काम करना, ठीक है?